अगर सिर्फ मेहनत करने से सक्सेस मिलती ना तो दुनिया का सबसे अमीर आदमी दिहाड़ी मजदूर होते। देखो मैं उनकी डिसरिस्पेक्ट नहीं कर रहा हूँ, उनके लिए दिल से रिस्पेक्ट है, वो बहुत हार्ड वर्किंग होते हैं। सच तो ये है मेहनत कम नहीं होती, डायरेक्शन गलत होता है। और गलत जगह पे की गई मेहनत वो मेहनत नहीं होती है, बल्कि वो थकान होती है जो रात को सुला देती है और अगले दिन सुबह फिर वही जिंदगी स्टार्ट हो जाता है। लोग दिन रात घिस रहे हैं लेकिन अपने सपनों के लिए नहीं, किसी और के सपने के लिए। तुम अपने आप से एक सवाल पूछो, तुम किस लिए मेहनत कर रहे हो? क्योंकि तुम डरते हो या तो तुम भूखे हो? पता है डर वाली मेहनत सिर्फ सैलरी तक जिंदा रखती है, लेकिन भूख वाली मेहनत हिस्ट्री लिखने पे मजबूर कर देती है। अगर तुम्हें भी सक्सेसफुल बनना है तो उन लोगों को देखो जो पहले से सक्सेसफुल है। कंपेयर करने के लिए नहीं, उनसे सीखने के लिए, उनकी गलतियां समझने के लिए, ताकि तुम वो गलती दोबारा रिपीट ना करो। एक बात याद रखना, मेहनत कम मत करना, दिमाग को अपग्रेड करना। क्योंकि सही डायरेक्शन में की गई मेहनत जिंदगी बना देती है और गलत जगह पे की गई मेहनत सिर्फ उम्र खा जाती है। मिलते हैं कल डे 2 पे 100 डेज ऑफ चेंजेस की सीरीज में।